दोस्तों, अगर आप भी तारक मेहता के चाहने वाले हैं और तारक मेहता का उल्टा चश्मा जियो टीवी पे वॉच करते हैं, तो बहुत टाइम से आप एक प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे कि जब भी आप तारक मेहता का उल्टा चश्मा प्ले करते हैं तो वहाँ पे आपको साउंड सुनाई नहीं देता है या बहुत बार सीरियल ढंग से प्ले नहीं होता है। तो इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन तो नहीं है, लेकिन इसके लिए एक जुगाड़ है जिसके थ्रू आप अच्छे से तारक मेहता के उल्टे चश्मा को प्ले भी कर सकते हैं और उसका साउंड भी सुन सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले जियो टीवी ओपन करना होगा। उसके बाद जैसे ही आप जियो टीवी ओपन करते हैं, आप तारक मेहता का उल्टा चश्मा प्ले करिए। इसके लिए आप सब टीवी के अंदर जाइए। अब देखिए, अभी टाइम भी जो अभी का लेटेस्ट एपिसोड है मैं उसी को प्ले कर रहा हूँ। तो देखिए, अभी ये ढंग से यहाँ पे प्ले भी नहीं हो रहा है। तो अभी इस चीज़ को इस प्रॉब्लम को रिज़ॉल्व करने के लिए आपको इसको मिनिमाइज़ करना होगा। और इसके बाद आप अपना यूट्यूब ओपन करिए। यूट्यूब में कोई भी एक दो शॉर्ट्स को प्ले करिए। देखिए, अभी यहाँ पे आपको साउंड सुनाई दे रहा है यूट्यूब में। अब यूट्यूब को मिनिमाइज़ करिए और वापस से आपके जियो टीवी में जाइए। तो आप जैसे ही वापस से इसे जियो टीवी में जाएंगे तो आपका तारक मेहता का उल्टा चश्मा बहुत प्रॉपरली प्ले हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। एंड थैंक यू फॉर द वॉचिंग।